स्वामी जी, एक और चीज़ आपसे समझना चाहेंगे, क्योंकि बहुत से लोगों की ऐसी आदत होती है कि वो मुंह से सांस लेने लगते हैं, और ख़ास करके गर्मी के मौसम में भाग दौड़ में नाक बंद रहना, या फिर सोते समय हम देखते हैं कि मुंह से सांस लेने की ये जो आदत है वो आपके फेफड़ों में, गले में, छाती और शरीर की ऑक्सीजन सप्लाई पर बुरा असर डाल देती है। इस बुरी आदत को सही आदत में कैसे बदलें, इसके लिए कौन सा योग करें गुरुजी? 2400 किलोमीटर लंबा हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक, 1 लाख किलोमीटर लंबा जुड़ा हुआ इसके साथ सर्कुलेटरी ट्रैक है, और 72 को 72 लाख 10,201 नाड़ी, अष्टचक्र, नवद्वार, 37 ट्रिलियन सेल्स, और उनका भी 63 अरब किलोमीटर लंबा हमारा डीएनए का ट्रैक। इन सबको चाहिए एक एक सेल, उसके 46 क्रोमोसोम, 23,000 उसके जीन्स, और उन जीन्स से बने हुए अलग अलग टिश्यू ऑर्गन, सबको शुद्ध हवा चाहिए। वो शुद्ध हवा मिलेगी गोमुखासन से, भस्त्रिका से, कपालभाति, अनुलोम विलोम से, और जो कर सके उनको शीर्षासन करना है। इससे बहुत ही जबरदस्त लाभ होता है। जो ये भी न कर सके वो फिर सर्वांगासन करे, बहुत जरूरी है। और जो इतना भी ना कर सके तो वो बैठ की मंडूकासन से लेकर के गोमुखासन तक, और लेट करके पवन मुक्तासन से लेकर के और शीर्षासन तक, सर्वांगासन, हलासन तक, जितना जो कर पाए। एक, ये 2, और लंबे लंबे श्वासों के साथ ऐसे, और फिर ऐसे। देखो ये बड़ा अच्छा है, ये तो जरूर करें। मोटे मोटे पतले हो जाएंगे। बैरिटिक सर्जरी कराते, ओहो, लाइपोसेक्शन कराते, अलग अलग प्रकार के फैट कटर्स खा खा करके जिंदगी को जहन्नुम बना लेते हैं। अरे जिंदगी को जन्नत बनाओ, योग अपनाओ। ऐसे अर्धहलासन, पाद वृत्तासन, द्विचक्रिकासन, यदि दोनों पैरों से न कर पाओ ऐसे तो एक एक पैर से ही कर लेना। और ये जितनी स्वामी जी आपने सही बोला है, योग अपनाओ और मीनाक्षी की तरह रबड़ जैसी शरीर पाओ। क्रियाशीलता रहेगी। बार बार वहाँ पे कबूतर दिखाए जा रहे थे तो मुझे लगा हम भी कपोतासन कर लेते हैं। और मीनाक्षी की फ्लेक्सिबिलिटी स्वामी जी मैं देख रहा था कि मीनाक्षी ने अपना जो पाँव है वो 360 डिग्री 360 डिग्री कैसे घुमा दिया। ये रबड़ जैसे कैसे हो सकता है? तो योग ही कर सकता है। हाँ